मेट्रो ट्रेन में क्यों नहीं बने होते टॉयलेट। दोस्तों आपने कभी ना कभी मेट्रो में सफर जरूर किया होगा, लेकिन एक चीज आपने नोटिस की होगी कि मेट्रो में टॉयलेट नहीं होते हैं। सोचिए अगर सफर के दौरान किसी यात्री को इमरजेंसी हुई तो क्या होगा। तो चलिए आज इसकी वजह बताते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। गाइस मेट्रो ट्रेनें औसतन 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है। इसके अलावा मेट्रो के स्टेशन भी बहुत ज्यादा दूर नहीं होते हैं, इसलिए मात्र 2 से 3 मिनट में ही स्टेशन आ जाता है। तो मात्र 3 से 4 मिनट में यात्री अगले स्टेशन पर उतर सकता है और स्टेशन पर टॉयलेट बने होते हैं, तो यात्री अपनी इमरजेंसी की समस्या को दूर कर सकता है।